ये कुत्ता हमारा इतना पाल कर रखा हुआ है और इतनी गहरी नींद में है कि आप समझ लो, ये कुछ भी नहीं करता है, कुछ भी देखो आराम से, कुछ भी देखो। बहुत अच्छा कुत्ता है और मैंने इसको 3000 रुपये के अंदर खरीद के लेकर आया। अभी इतना बड़ा हो गया। आप बताओ कमेंट के अंदर, अभी इसको बेचना चाहो तो इसकी रेट क्या होगा। इतना पालतू कुत्ता है ना कि आप इसको कुछ भी करो, कुछ भी नहीं करेगा। और अच्छा कुत्ता लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।